हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संतोष हांडे आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं होम्योपैथिक मेडिसिन सेनेगा के बारे में। सेनेगा एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और बेसिकली इसका जो स्फीयर ऑफ एक्शन है यानी कि कहाँ काम करती है, तो ये लंग्स के ऊपर बहुत अच्छा काम करती है। तो चलिए जानते हैं इस मेडिसिन के बारे में। यदि आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर से देखिए, क्योंकि ये एक बहुत ही उपयोगी जानकारी है। तो सेनेगा एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसको स्नेक वॉट कहा जाता है और ये अपने मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ की वजह से प्रख्यात है। और बेसिकली ये लंग्स के डिजीज़ में बहुत अच्छा काम करती है। तो लंग्स में कौन कौन से डिजीज़ पे काम करती है, ये बेसिकली अगर हम देखें तो रेस्पिरेटरी पैसेज पर काम करती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर भी काम करती है और लोअर। अपर से तात्पर्य है जिसमें नाक और थ्रोट आते हैं, और लोअर रेस्पिरेटरी यानी कि जिसमें लंग्स आते हैं। तो अगर हे फीवर किसी को होता है जिसमें स्नीजिंग वगैरह ज़्यादा आती है तो उसमें इसका अच्छा रोल है। थ्रोट के ऊपर इसके लक्षणों को देखें तो बेसिकली ये थ्रोट में जो लैरिंग्स है उसका कैटार प्रोड्यूस करती है, यानी कि कई बार ऐसे लोग देखने को मिलते हैं जिनको बार बार गले में खराश होती है और वो बार बार गला साफ़ करने की कोशिश करते रहते हैं और उसमें बताते हैं कि कफ आता है। तो ऐसे कंडीशन में भी सेनेगा का यूज़ किया जाता है। फिर तीसरी चीज़ जो के लिए यूज़ की जाती है वो स्वेलिंग है, चाहे वो नोज़ की हो, थ्रोट की हो या चेस्ट की हो। इन तीनों ही कंडीशन में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए हम देखते हैं लंग्स के ऊपर बेसिकली इसका क्या एक्शन है। लंग्स में या अगर किसी व्यक्ति को खांसी लगातार आ रही है, क्रॉनिक कफ है और ऐसा कफ जो कि छींकों के साथ एंड होता है, यानी कि खांसे अल्टीमेटली उसे स्नीजिंग यानी छींकें आना भी शुरू हो जाती है, तो ये एक इसका मुख्य लक्षण है। फिर साथ में दूसरी कंडीशन ब्रोंकियल कटार, यानी कि जो ब्रोंकाई होते हैं उनका कटार यानी एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन उसमें होने लगता है, यानी चेस्ट में म्यूकस ज़्यादा भर जाता है, तो उस कंडीशन में इसे दिया जाता है। और जब ये म्यूकस भर जाता है तो खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है, जैसे हम बोलते हैं रैटलिंग ऑफ म्यूकस इन द चेस्ट, जो कि एंटेम्टार्ड होम्योपैथिक मेडिसिन का भी मुख्य लक्षण है। उसी तरह की रैटलिंग इसमें होती है, तो उस कंडीशन में भी सेनेगा का इस्तेमाल किया जाता है। जब चेस्ट में ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा म्यूकस भरा हुआ है और जब उसे खांसे के निकालने की कोशिश की जाती है तो ये बहुत ही मुश्किल से निकलता है, यानी टफ म्यूकस ऑन कफिंग, तो ये उसके लिए भी सेनेगा का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर भी ये एंटिम्टार्ड के समान ही लक्षण हैं। फिर साथ ही साथ में और भी डिजीज़ जो लंग की होती हैं उसके लिए दिया जाता है, जैसे कि एम्फाइसेमा। एम्फाइसेमा में जो एल्वेलाई होते हैं, एयर सैक होते हैं, वो डिस्ट्रक्ट हो जाते हैं और उसके कारण पेशेंट को खांसी आती है या सांस लेने में दिक्कत आती है या थोड़ा सा चलने पर सांस फूल जाती है। इस प्रकार के लक्षण आते हैं। इसी के साथ साथ में इस ब्रोंकियाक्टसिस, ये भी एक डिज़ीज़ है। जब निमोनिया या इस तरह की कोई भी डिजीज़ हो जाती हैं तो उसके कारण जो एयर पैसेज है वो डिस्ट्रक्ट होता है और उसके कारण से पेशेंट को बहुत सारे दूसरे लंग से रिलेटेड कठिनाइयाँ आती हैं, जैसे कि ब्रेथलेसनेस होती है, जल्दी थकावट हो जाती है, सांस फूल जाती है। और साथ ही साथ में ये मेडिसिन जो है इन सारे डिजीज़ को कवर करती है, चाहे वो कफ हो, चाहे स्नीजिंग हो, चाहे ब्रोंकियल कटार जिसमें म्यूकस बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, या फिर साथ में बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, ब्रोंकियाक्टिस में यूज़ होती है। एम्फाइसेमा जैसी डिजीज़ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसके जो लक्षण हैं मुख्य रूप से उसमें पेशेंट को ऐसा महसूस होता है जैसे उसके लंग्स के ऊपर बहुत ज़्यादा भार रखा हुआ है। जो उसकी चेस्ट वॉल होती है वो ऐसा लगता है कि उसको दर्द पैदा हो रहा है मूवमेंट से, तो ये भी इसके मुख्य लक्षणों में आता है। तो ये देखा आपने सेनेगा
लंग्स की विभिन्न प्रकार की बीमारियों से किस प्रकार से यूज़फुल है। एक और इसमें कंडीशन आती है जो कि वॉइस से रिलेटेड है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे भी अफेक्ट करती है, तो लैरिंग्स को अफेक्ट करती है और यहाँ पर हॉर्सनेस ऑफ वॉइस यानी आवाज़ का भारी हो जाना भी कवर करती है। एफोनिया यानी आवाज़ का चला जाना में भी इसका अच्छा रोल है। तो ये सेनेगा की डोजेस के बारे में हम जान लेते हैं। सेनेगा की 8 से 10 बूंदें थोड़े से पानी के साथ दिन में 3 बार ली जानी चाहिए। अगर ये लक्षण मिलते हैं तभी इसका फ़ायदा आपको हो सकता है। और इस मेडिसिन का यूज़ जब आपका होम्योपैथिक फिजिशियन आपके लक्षणों को अच्छे से ऑब्जर्व करके सिम्टम सिमिलैरिटी के बेसिस पे देते हैं तो इसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा होता है। एक और कंडीशन होती है सेनेगा के बारे में बताना चाहूँगी, जो अस्थमैटिक अटैक्स आते हैं ओल्ड एज में जब लगातार कफ होता रहता है तो और उसमें उनको अपना म्यूकस को बाहर निकालने में बहुत मुश्किल हो रही होती है, तो उस कंडीशन में भी सेनेगा बहुत ज़्यादा अच्छा काम करती है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन सेनेगा के बारे में। सेनेगा का यूज़ मदर टिंचर के फॉर्म में किया जाना चाहिए। 8 से 10 बूंदें दिन में 3 बार थोड़े से पानी के साथ ली जानी चाहिए। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और आपके लिए यूज़फुल साबित होगी। यदि आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का उसको फ़ायदा मिल सके। और कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर से बताइए कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। स्टे हेल्दी विथ होम्योपैथी। थैंक यू।